प्रणाम गुरुजी। खुश रहो। एक पर्सनल क्वेश्चन था आपसे। क्या है, बताइए। वैसे मैं मम्मी के पास में सोता हूँ तो रात में मोस्टली टाइम मेरे को खर्राटे आते हैं, जिससे कि मम्मी भी परेशान रहती है और मम्मी परेशान होती है तो फिर मैं भी परेशान रहता हूँ उससे। पहली बात तो ये पूछ रहा है, यही बहुत बड़ी बात है कि बहुत कम लोग ऐसे होते हैं कि जो खुद सो रहे हैं, दूसरे की नींद कितनी डिस्टर्ब हो रही है उससे मतलब ही नहीं होता। माँ की हो रही है तो आप आदमी सही नहीं हो। तो बहुत बढ़िया बात है। तेरे को बताओ ना, लेमना माइनर करके एक टैबलेट, वो बोतल आती है, इतनी हम्म। देसी होती है, हम्म। बट उसमें दो आती है। तो लेमना माइनर